5. Question number 7th we are going to start with. Very good morning to all of you. So hope you are very excited for today's lecture, in which you are going to learn the new things related to Pythagoras. जितने एक्साइटेड हम किसी वेब सीरीज की या किसी मूवी की जो है नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए होते हैं, होप सो दैट मच एक्साइटमेंट वी आर हैविंग बाय स्टार्टिंग क्वेश्चन नंबर 7 ऑफ एक्सरसाइज 6.5. एंड इफ यू आर नॉट यू विल बी मेड सो. ठीक है, दैट आई नो बेटर हाउ टू मेक इट सो. Question number 7, 6.5 exercise. Let us read out the statement. Find the perimeter of the rectangle whose length is 40 centimeter and whose diagonal is 41 centimeter. See, first of all, make a rectangle. Make a rectangle whose length is 40 centimeter and diagonal is 41 centimeter. Now you know diagonal, we did the definition of the diagonal earlier when we did the chapter lines and angles. I told you that diagonal is the line segment which we obtain after joining the non-consecutive vertices. Non-consecutive ka meaning kya hota hai? If I start that making of diagonal from the vertex A, I should not look at B or D, because they become the consecutive vertices. Non-consecutive will be C, so we can consider this diagonal. Now the students, they might have this doubt in their mind that why ma'am is not taking diagonal BD. It is up to your wish. You can take BD as diagonal, I am taking AC. Nothing change will be there. No change in the calculation will be there. You just join AC as diagonal. And we are given the value of this diagonal is 41. वैल्यू ऑफ दिस डायगनल इट इज गिवन टू बी 41 सेंटीमीटर. इस डायगनल की जो वैल्यू है हमारे पास वो 41 सेंटीमीटर गिवन. वी आर नॉट टॉकिंग. यस आव्या, व्हाट डू यू वांट टू आस्क? यस मैम, आपकी वॉइस बहुत क्रैक कर रही है और वीडियो भी बीच बीच में ब्लैक हो जाती है बिल्कुल. चेक द नेटवर्क कनेक्शन एट योर एंड बिकॉज फ्रॉम माय साइड देयर इज नो प्रॉब्लम. यस लिसन, सो वी हैव टेकन द डायगनल एज एसी एंड द साइड एज एबी. सो यू ऑल नो, यू कैन सी द पिक्चर ऑफ दिस फिगर. This is a rectangle in which length is given to be 40. I am taking it to be AB, and in which one diagonal is given that I am taking to be AC. ये हमारी पूरी figure की description है. And what we want to find, the perimeter of the rectangle, right? So before starting the solution, Chitesh, I would like to ask you that what is the formula for the perimeter of rectangle? Shabash, 2 into length plus breadth. So it means we want to find the perimeter. That means we want to find 2 into length plus breadth. Now when you see this 2 into length into breadth, one thing is very much clear that length is given, that is 40. Length hamare paas 40 given hai. We need to find its breadth. Hame breadth find karni hai. Now see, look at the board all of you. If you see this rectangle carefully, and you know the properties of the rectangle somewhere, that each angle of rectangle is 90 degrees. So first of all, you write down here ABCD is a rectangle in which AB is equal to 40 and AC is equal to 41. In which AB is equal to 40 and AC is equal to 41. Rectangle mein we are given AB to be 40 and AC to be 41. Haan ji. Huh?
in which AB is equal to 40 and AC is equal to 41. कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं. Yes, listen. क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ, इंडिया T20 से बाहर हुआ. ठीक है, यस लिसन. तो हमारे पास एबी की वैल्यू 40, एसी की वैल्यू 41, राइट. सो वी नीड टू फाइंड द पेरिमीटर, दैट फॉर दैट वी नीड ब्रेथ. सो इफ वी सी द होल फिगर, दिस इज द ब्रेथ बीसी. इफ आई फाइंड बीसी, देन आई कैन रिप्लेस दैट बीसी बाय द ब्रेथ ऑफ द रेक्टेंगल. वी विल गेट द ब्रेथ. Length already we have, so it is very easy for us to find the perimeter. That means our target is to find BC. Suppose puri figure mein se mujhe BC find karna hai, to I want to look the triangle of which BC is part. Look at the board. If I rub this much figure, so this much figure is in front of you, and you can see that the figure which is left after erasing, that seems to be a triangle. Bete quiet, the second last bench. Hanji, this figure, this is a triangle. Everyone agree this is a triangle. Moreover, you keep one thing in mind, no doubt this is a triangle, but in triangle idhar se moreover, if we see this is a triangle, and we know that the chapter 6.5, it is application of right angle triangle. And moreover, if in a triangle two sides are given and third side is to be find out, that will be obtained only by using Pythagoras theorem. Triangle ki two sides di hui hai teen mein se aur ek hame find karni hai, to uske liye indirectly we have to apply the Pythagoras theorem. Now the thing is, if I have to apply Pythagoras theorem here, अगर मुझे यहाँ पे Pythagoras theorem apply करना है, उस case के लिए मुझे 90 degree का angle दिखना चाहिए figure. If 90 degree angle is there, only then I can apply Pythagoras theorem. If 90 degree is not there, it will not be possible to apply Pythagoras theorem. Now we will write that how this angle is 90 degree. Write down here. Angle B is equal to 90 degree. Bracket में reason लिखो. Write down the reason. Because each angle of rectangle is 90 degree. Because each angle of rectangle is 90 degree. रेक्टेंगल के सारे एंगल 90 डिग्री होते हैं, सो वी कैन टेक दिस टू बी 90 डिग्री. अब सबको पता है जहां जहां गुड़ चीनी वहां वहां कीड़ियां, और जहां जहां 90 डिग्री का एंगल वहां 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 कौन पाइथागोरस. तो अगर 90 डिग्री आया है तो उसके पीछे पीछे चलता चलता आया पाइथागोरस. जैसे एक छोटे से बच्चे को चॉकलेट बड़ी पसंद होती है, आप चॉकलेट फ्रिज पे रख दो वो फ्रिज की तरफ चला जाएगा, चॉकलेट को आप टेबल पे रख दो वो टेबल की तरफ चला जाएगा. उसी तरह से पाइथागोरस जी किधर किधर जाते हैं, जहां जहां 90 डिग्री होता है. तो एज इट इज 90 डिग्री, सो वी कैन अप्लाई पाइथागोरस थ्योरम इन विच ट्राइंगल, इन ट्राइंगल ए बी सी. राइट डाउन, इन ट्राइंगल ए बी सी बाय पी जी टी, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम. Hypotenuse square is, I can hear your voices. Yes. No talking at all. P square plus B square. Now, H is hypotenuse. Hypotenuse kyon, kaun hai pure triangle mein? AC, 90 ki opposite hypotenuse. Hypotenuse hamesha 90 ki opposite baitha hota hai. Jo standing position mein hai, that is perpendicular. And sleeping position is of base. Sleeping position is base and standing position is perpendicular. Yeah. Values put karein. AC ki value 41.
BC we want to find AB की वैल्यू 40. I'm writing it once again. Now you need to solve it. That 41 multiply by 41. I think 1681. And 40 into 40 is 1600. 40 into 40 is 1600. 1681 is here and 1600 is here. Now you need to find BC square, keep it with you. 1600 will shift to the another side, will become minus 1600. BC square. And you know 1681 minus 1600 comes out to be 81. And no need to take the LCM and to get the number which is whose square is 81. You already know 9 square is 81. Square square cut. So you get BC to be 9. तो आपके पास rectangle की जो side BC है वो 9 है. Now write down. Perimeter of rectangle this is equal to quite 2 into length plus spread, that is 2 into 40 plus 9. 40 length already thi, breadth abhi humne find ki 9, so this will be 2 into 49 and comes out to be 98 centimeter. This is the perimeter of the rectangle. Two into 49, 98. 40 was the length, and this we find breadth to be BC. BC हमारे पास breadth आ चुकी है. We are replacing the values in the formula of the perimeter and getting the perimeter of the rectangle to be क्या? 98 cm. ऐसे एक देख रहे हैं मेरी तरफ जैसे मैं अंटार्कटिका से आके कुछ बोल रही हूँ. फारसी भाषा में इनको समझ नहीं आ रही. मैं बोल रही हूँ in this way we were having the length, we find the breadth, and that in this way we have find the dash of the rectangle. ऐसे देख रहे हैं क्या? पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल. लेट अस डू क्वेश्चन नंबर 8. बच्चे कीप क्वाइट, फर्स्ट बेंच पे बैठ के आप बातें करते हैं. क्वेश्चन नंबर 8, लुक एट योर बुक्स. 8th क्वेश्चन. Diagonals of a rhombus are given to us and we want to find its perimeter. First of all, make a rhombus. It is like parallelogram, a tilted figure. This is a rhombus which is given to us. Its diagonals are like this. Diagonals, it is six. Quietly and write it side by side. I'm telling you, I can observe that what you are doing in between. Behave yourself. Yes. चलिए. Yes. A B C D हमारे पास rhombus है. उसके दो diagonal दिए हुए हैं A C and B D. Values दोनों diagonals की अलग अलग है. One is 16, another is 30. आप लिख लो. हम A C को 16 और B D को 30 कह दें. Call AC to be 16
एंड बीडी टू बी 30 कॉल्ड एसी टू बी 16 एंड बीडी टू बी 30 इसको 16 और उसको हमने 30 बोल दिया. These diagonals, अब क्योंकि ये डायगनल किसी पॉइंट पे एक दूसरे को क्रॉस भी कर रहे हैं हम उसको नाम रख देते हैं ओ. लिखो राइट डाउन लेट ओ बी द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ डायगनल्स. ओ बी द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द डायगनल्स. Let O be the point of intersection of the diagonals. O को हमने diagonals का point of intersection जो है वो मान लिया. You know, we want to find the perimeter of rhombus. हमें rhombus का क्या चाहिए? Perimeter. You know, square is having all sides equal. Everyone knows square very well. That square is having all sides equal. And all of you must know the formula of the perimeter of a square. क्या होता है? 4 into side. देखना जरा ध्यान से. Square एक ऐसा quadrilateral जिसकी सारी sides equal होती हैं और इसका perimeter सबको आता है 4 into side. Similarly जो rhombus होता है ना बेटे, rhombus भी एक ऐसा quadrilateral है जिसकी सारी sides equal होती. आपने किया नहीं अभी, मैं आपको बता देती हूँ. क्या हुआ है? Rhombus is also a quadrilateral whose all sides are equal. देखना जरा. Rhombus भी एक ऐसा quadrilateral है जिसकी सारी sides. दो बच्चे रास्ते में मिले. एक ने दूसरे से पूछा तू कौन से स्कूल में जाता है? कहता स्वामी संदास. दूसरा कहता किसे? स्वामी संदास. कहता कौन सी क्लास में है? सेवंथ ए में. इसका मतलब दोनों एक ही रूम नंबर में आएंगे इफ दे आर इन सेवंथ ए. Rhombus मिला स्क्वेयर को. Rhombus ने स्क्वेयर को पूछा व्हाट अबाउट योर साइड्स? स्क्वेयर सेज फाइन माय ऑल साइड्स आर इक्वल. एंड स्क्वेयर इज आस्किंग Rhombus व्हाट अबाउट योर साइड? एंड Rhombus इज सेइंग ऑफ कोर्स सेम एज लाइक यू माय ऑल साइड्स आर आल्सो इक्वल. ही सेज देन तो वी आर वेरी मच सिमिलर बिकॉज आवर साइड्स आर सेम. देन Rhombus सेज स्क्वेयर इन माय माइंड वन आइडिया केम that if your all sides equal, Rhombus square से बात कर रहा है, उसको कह रहा है, if your all sides are equal, then can you tell me your perimeter? What is your perimeter? The square is saying 4 into side. Square says, Rhombus, your sides are also all equal, then your perimeter should also be 4 into side. इसका मतलब जो perimeter का formula हमने square का किया, वही perimeter का formula Rhombus का भी हो गया. पेपर में आ सकता है नेम टू टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल विच हैव सेम फॉर्मूला फॉर पेरीमीटर रोम्बस एंड स्क्वायर. वी वांट टू फाइंड हियर पेरीमीटर ऑफ रोम्बस दैट द फॉर्मूला वी विल यूज विल बी 4 इनटू साइड. दैट मींस आवर इनडायरेक्ट टारगेट इज टू फाइंड द साइड. जैसे ही हमें पहले तो आवाज अपनी बंद कर लो. जैसे ही हमें Rhombus की साइड मिल गई बेटे, हम उसको 4 से मल्टीप्लाई करके पेरीमीटर फाइंड करेंगे. तो सबसे पहले Rhombus की साइड को ढूंढना इस क्वेश्चन का सबसे बड़ा पॉइंट है. बच्चे प्लीज बिहेव अकॉर्डिंग. व्हेन आई एम डेमोन्स्ट्रेटिंग लुक एट द बोर्ड इंटरैक्ट विद द टीचर ओनली देन यू कैन एबल. अगर मैं आपको ऐसे ऐसे पढ़ाती जाऊं स्क्वेयर की साइड 4 इंटू साइड होती है रेक्टेंगल 4 इंटू साइड मैंने आपकी तरफ देखना तक नहीं. इट विल बी गुड. समझ पाओगे? नहीं ना. सो व्हेन आई एम इंटरेक्टिंग विद यू लुक एट मी लुक एट द बोर्ड व्हेन आई एम डेमोंस्ट्रेटिंग. डोंट बिजी विद योर फ्रेंड. डोंट गेट बिजी विद योर फ्रेंड. चलिए. सो इसका मतलब ये हुआ हमें इसकी साइड चाहिए. अब एक चीज और, जब भी हमें साइड निकालनी है तो हमें ट्राइंगल चाहिए. ठीक है ना? तो अभी थोड़े देर के लिए देखो, मैं सिर्फ इसमें से एक ट्राइंगल को ऐसे डार्क कर दिया, बाकी ट्राइंगल आपके सिंपल है. मैंने ये ट्राइंगल एक ढूंढ लिया, इस जो मैंने शेड किया ज्यादा ए ओ बी, ये ट्राइंगल मैंने शेड कर दिया. अब मुझे पता है स्क्वायर की Rhombus की सारी साइड इक्वल होती हैं, इसलिए मैं कोई भी निकाल लूं सेम ही होगी.
either I find AB or BC or CD or DA one of the same thing. Because all the side of the rhombus are equal. I want to find this side of the rhombus. And I am considering this triangle AOB. And you know, whenever we have to find the side of a triangle, we should have to apply Pythagoras theorem. But the question is, Pythagoras theorem can be applied only when 90 degree angle is there. And moreover, if in a triangle, please hand down, 2 minutes ruk jao. अगर एक ट्राइंगल में हमें एक साइड फाइंड करनी है, बाकी की दो पता होनी चाहिए, इसका मतलब हमें ए ओ बी ट्राइंगल में सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि एंगल ए ओ बी 90 डिग्री है या नहीं। दूसरी बात, अगर मुझे ए बी फाइंड करना है तो मुझे बाकी की दो साइड्स, नेमली फ्रॉम द फिगर ओ ए एंड ओ बी के बारे में पता होना चाहिए। टारगेट पता चला अपना, रास्ता पता चला कि हमें गाड़ी किधर से किधर मोड़नी है और क्यों मोड़नी है, कैसे मोड़ेंगे, आई विल टेल यू। ठीक है, अब सारी बात बेटे आके रुकती है इन दो चीजों पे और इस चीज पे। ये जो दो चीजें हैं OA एंड OB, अगर मैं कहूं कि ये चीजें रोम्बस के डायगनल का हिस्सा हैं, डू यू एग्री विद मी? OA रोम्बस के डायगनल का पार्ट है। किस डायगनल का पार्ट है? AC का। OB भी रोम्बस के डायगनल का पार्ट है। किस डायगनल का पार्ट है? बच्चे लुक एट द बोर्ड, यू पीपल आर बिजी विद योर ओन वर्क, डिफिकल्ट है, समझ नहीं आएगा बाद में। सो वी ऑल एग्री दैट OA इज द पार्ट ऑफ द डायगनल AC एंड OB इज द पार्ट ऑफ डायगनल BC। अब जैसे आपको रोम्बस की एक प्रॉपर्टी पता थी सबको, मैंने मुझे लग रहा था कि नहीं पता होगा, छोटी क्लास में ने किया कि नहीं, यू सेड दैट वी हैव डन। जैसे आपको रोम्बस की ये प्रॉपर्टी पता थी कि इसके जो सारी साइड्स इक्वल होती हैं, वैसे ही हम रोम्बस के डायगनल्स की कुछ प्रॉपर्टीज को यूज करते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। पहली बात, डायगनल्स ऑफ रोम्बस bisects each other, पहली प्रॉपर्टी ये यूज करूंगी मैं। सेकेंड प्रॉपर्टी में यूज करूंगी डायगनल्स ऑफ रोम्बस आर परपेंडिकुलर। ये दो प्रॉपर्टीज आपने रोम्बस के डायगनल्स की याद करनी है। इसको अप्लाई कैसे करना है आई एम टेलिंग यू। डायगनल्स ऑफ रोम्बस बाइसेक्ट ईच अदर का क्या मतलब होता है? बाइसेक्ट ईच अदर का मतलब होता है कि जहां पे वो मीट करते हैं, ओ पॉइंट पे मीट करे, वहां पे उन दोनों ने एक दूसरे को दो बराबर हिस्सों में बांट दिया। जैसे कि आपको याद होगा, अगर मेरे पास एक लाइन एल है, एक लाइन एम उसमें से निकलती हुई, उसको बाइसेक्ट कर, ईच अदर बाइसेक्ट कर दे, तो इसका मतलब लाइन एम के दो हिस्से आपस में बराबर है और लाइन एल के भी दो हिस्से आपस में बराबर है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर किया था, राइट? यहां पे भी अगर डायगनल्स ऑफ रोम्बस एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, इसका मतलब है एसी भी अपने आप को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड कर रहा है, बीडी भी अपने आप को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड कर रहा है, और कौन से पॉइंट पे? जहां वो मीट कर रहे हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं, मेरा पूरा एसी मुझे 16 दिया हुआ है, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ एओ एंड ओसी? सेम इज ओसी, दोनों ही किसका हाफ होंगे? 16 का हाफ। ये बात देखो समझ आई, इस प्रॉपर्टी को यूज करते हुए दैट डायगनल्स ऑफ द रोम्बस दे बाइसेक्ट ईच अदर, यानी कि जिस पॉइंट में से निकले उस पॉइंट पे खुद आपने आपको दो बराबर हिस्सों में बांट लिया। वन पार्ट इज एओ, अनदर इज ओसी, दे विल बी इक्वल, एंड इक्वल टू हाफ ऑफ द फुल, दैट इज 16/2 कम्स आउट टू बी 8। सेम हश्र, सेम पोजीशन, सेम कंडीशन डायगनल बीडी पे भी लागू होती है। बीडी ने भी जैसे ही ओवे से पास किया, इट डिवाइड्स इटसेल्फ इनटू टू पार्ट्स, नेमली ओबी एंड ओडी, बोथ द पार्ट्स ओबी एंड ओडी विल बी इक्वल एंड दे विल बी हाफ ऑफ 13। चलो राइट डाउन, पहली प्रॉपर्टी समझ आई सबको, इतना लिख लो।
ये लिख लो फर्स्ट प्रॉपर्टी के अंदर, क्योंकि डायगनल्स बाइसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, इसलिए उनके आधे आधे हिस्से बराबर हो जाएंगे, हाफ के इक्वल हो जाएंगे। मैंने कहा चार डायरेक्शन का मैप ड्रॉ करो, एक पॉइंट पे चारों डायरेक्शन मीट करनी चाहिए, एक दूसरे को बाइसेक्ट करनी चाहिए। इसका मतलब चारों डायरेक्शन के हिस्से आपस में एक दूसरे के क्या आएंगे, इक्वल। देखो भाई ट्राइंगल शेडेड है, इस ट्राइंगल में मुझे ओ ए चाहिए था, कितना आ गया ओ ए 8 और ओ बी कितना आ गया 15। ट्राइंगल एओबी में हमने एओ एंड ओबी को फाइंड कर लिया। ट्राइंगल एओबी में हमने ओए एंड ओबी को फाइंड कर लिया। नाउ द थिंग इज लुक एट द फिगर वंस अगेन। दिस इज अ ट्राइंगल इन विच टू साइड्स आर विद अस, थर्ड साइड वी वांट टू फाइंड, बट अंटिल और अनलेस इन बिटवीन वी डोंट हैव 90 डिग्री वी कांट प्रोसीड फर्दर। So, I told you that diagonals of rhombus are perpendicular. Means, where they meet, everywhere, all sides, they are forming angle of 90 degrees. If I am standing on the earth, I am perpendicular on the earth, you want to measure the angle from my left side with earth, that will be 90. Right side se bhi 90, front se bhi 90, back se bhi 90. So, agar ye dono diagonals aapas mein perpendicular hain, it means wherever they are meeting, they are making angle of 90 degrees. So, as the diagonals of rhombus are perpendicular, therefore, in right angled triangle AOB, क्योंकि ये perpendicular हैं, इसलिए मैं AOB को right angle triangle ले सकती हूँ। दूसरी property का use हमने किया ट्राइंगल को परपेंडिकुलर राइट एंगल दिखाने के लिए। अब सारी फिगर गायब है, आपके पास सिर्फ ये बचा एओबी ट्राइंगल। क्योंकि ये राइट एंगल ट्राइंगल है, इसलिए हम यहाँ पे कौन सा थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। चहक कैन यू टेल मी दैट इन दिस ट्राइंगल एओबी विच साइड यू विल टेक हाइपोटेन्यूज? गलत, ए बी विल बी हाइपोटेन्यूज, बिकॉज हाइपोटेन्यूज इज ऑलवेज ऑपोजिट टू 90 डिग्री की ऑपोजिट जो है वो क्या है, ये 90 डिग्री का एंगल, इसके उल्टे साइड पे कौन है, ए बी हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर और बेस आप किसी को भी ले सकते हो, ओबी को ले लो, ओए को ले लो, कैसे भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। See this step, is it okay? Hypotenuse की जगह पे AB आ गया, perpendicular की जगह पे OA आ गया, and base की जगह पे क्या आ गया? OB। नहीं पता चला? Hypotenuse ये 90 degree, इसके opposite AB। अब ये दो sides बची, OB and OA, इनमें से एक perpendicular हो गया, एक base हो गया। परपेंडिकुलर बेस किसी को भी लिख दो, बट हाइपोटेन्यूज वही लिखेंगे जो 90 के ऑपोजिट। ए बी हमें फाइंड करना है, ऐसे लिख दो, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ओए, 8 का स्क्वायर, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ओबी, 289 की प्राइम फैक्टराइजेशन करो, आपको थोड़ा मुश्किल लगेगा, क्योंकि 289 सीधा 17 के टेबल पे जाता है और किसी टेबल पे जाता ही नहीं। तो व्हेन यू विल डू प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 289, यू विल गेट 17 मल्टीप्लाई बाय 17, दैट मींस 17 का स्क्वायर। बिल्कुल आते रहेंगे कुछ एक का, तो अब 289 का आपको नहीं पता, तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो किसी तरह से स्क्वायर कर। अभी अभी डोंट क्लोज योर नोटबुक, सी सो यू आर गेटिंग ए बी इक्वल टू 17, आपके पास साइड कितनी आ गई, रोम्बस की साइड कितनी आ गई, सो व्हाट विल बी द पेरीमीटर, 4 मल्टीप्लाई बाय साइड, 4 मल्टीप्लाई बाय 17 इक्वल टू 68, ठीक है।